بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على آل ياسين. شبیہ امام زمان کھینچتے ہیں تصور میں تصویر جان کھینچتے ہیں تصور میں تصویر جان کھینچتے ہیں. جگہ مول لی گئے مزاروں کی خاطر, جگہ مول لی مزاروں کی خاطر, زمین پر شہیدی نشان کھینچتے ہیں, زمین شہیدی نشان کھینچتے ہیں. کہاں بیڑیاں اور یہ لنگر کہیں ناتواں کھینچتے ہیں, یہ لنگر کہیں ناتواں کھینچتے ہیں. عجب حال ہے دختر ردا سر سے ایزا رساں کھینچتے ہیں, ردا سر سے ایزا رساں کھینچتے ہیں.
पुकार सके ना दुआ गे बाबा, पुकार सके ना दुहाई गे बाबा। सितम कर मेरी बालियां खींचते हैं, सितम कर मेरी बालियां खींचते सितम गए मेरी बालियां खींचते हैं। कागारों के दर्द थम जा, किसी ने से बाबा सिना खींचते हैं, किसी से बाबा सिना खींचते हैं। शबीह है इमाम ज़मान खींचते से जमीन में बहुत कम के वुसियात, अनीस से जमीन में बहुत कम के वुसियात, कुमीते कलम की अना खींचते हैं, कुमीते कलम की इना खींचते हैं, कुमीते कलम की इना खींचते हैं। शबीह है इमाम ज़मान खींचते हैं। फातिहा। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم،
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على النبي الأمي العربي القرشي المكي المدني البتهي الابتهي التهامي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأذاليل مولن الحق بالحق أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال علي عليه السلام ألا وإنا لكل معموم إماما يقتدي به ويستزي بنور علمه ألا وإنا إمامكم قد اكتفى من دنياه بتمره ومن تومه بقرصه ألا وإنكم لا تقدرون على ذلك ولكن عينوني بورين واجتهاد وإفة والصداد صلوات بھیجے محمد وعلى محمد. بزرگان محترم و دوستان عزیز, محمدی ٹرسٹ لندن کے زیر اہتمام منعقد ہونے والا عشر مجالس جو اس سال بھی ٹاؤن ہال لندن میں نہ ہو کر ہدایت ٹی وی, یوٹیوب اور محمدی ٹرسٹ کے فیس بک پیج سے نشر کیا جا رہا ہے. گفتگو کا عنوان مقام امامت و صحابیت اور فلسفہ شہادت. گفتگو کا ذریعہ خدائے فصاحت, مولائے بلاغت, غالب علی کل غالب, مطلوب کل طالب, حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی زبان مبارک پر جاری ہونے والے الفاظ جو نہج البلاغہ کی زینت ہیں. نہج البلاغہ کے لیے میں ہمیشہ عرض کرتا رہتا ہوں تاکہ لوگوں میں قرآن کے ساتھ ساتھ نہج البلاغہ فہمی کا ذوق اور شوق پیدا ہو. نہج البلاغہ مولا کائنات کے کلام کا وہ مجموعہ جسے سید رضی اللہ الرحمہ نے 400 ہجری کے قریب جمع کیا, جس میں 3 جز ہیں, 3 پارٹس ہیں. پہلے جز میں خطیب ممبر سلونی کے خطبات ہیں اور دوسرے جز میں مولا کائنات کی ہاتھ کی لکھی ہوئی تحریریں خطوط کی شکل میں, وصیت کی شکل میں اور عہد ناموں کی شکل میں موجود ہیں, اور تیسرے جز میں آپ کے حکیمانہ اقوال ہیں جس میں کا ایک ایک قول ایسا ہے کہ کسی ایک قول کو بھی اگر انسان اپنی زندگی کا مقصد بنا لے تو اس کی دنیا بھی کامیاب ہو جائے اور اس کی آخرت بھی کامیاب ہو جائے. عزیزان محترم, اسلام کو سمجھنے کے لیے بھی نہج البلاغہ ضروری ہے, قرآن کو سمجھنے کے لیے بھی نہج البلاغہ ضروری ہے, اور دین اور دنیا کا کوئی ایسا موضوع نہیں ہے جو نہج البلاغہ میں موجود نہ ہو. تو اس موضوع کے لیے بھی, یعنی مقام امامت و صحابیت کے لیے, میں نے نہج البلاغہ کے دوسرے جز سے جو 45 نمبر کا خط ہے جو مولا کائنات نے اپنے ظاہری دور حکومت میں اپنے بصرے کے گورنر کے نام تنبیہ کرتے ہوئے لکھا, جہاں اب تک کی گفتگو کا خلاصہ کہ ابن حنیف گئے ہیں کسی دعوت میں جہاں امیروں کو بلایا گیا ہے اور غریبوں کو, ناداروں کو دروازے ہی سے واپس کر دیا گیا ہے. آپ نے تنبیہ کی کہ مجھے امید نہیں تھی کہ تم اس دعوت میں جاؤ گے, اور جہاں مشکوک غذائیں تھیں ان غذاؤں کو تم اپنے دہن اور اپنے پیٹ تک لے جاؤ گے. اب اس کے بعد آپ نے امامت اور صحابیت کا فرق بتایا
कि इब्ने हुनैफ आगाह हो जाओ कि हर मामूम का एक इमाम होता है जिसकी वो इख्तिदा करता है, जिसकी वो पैरवी करता है। वह यस्तजीओ बे नूर इल्म, और उसके नूर इल्म से वो कस्बे ज़िया करता है। अला व इन्ना इमामकुम, आगाह हो जाओ कि जहाँ तक तुम्हारे इमाम की बात है, उसने तुम्हारी इस दुनिया से ग़िज़ा के नाम पर दो रोटियाँ ली हैं और लिबास के नाम पर दो चादरें ली हैं। अब ये बता रहे हैं कि जो मामूम है, जो पीछे चलने वाला है या जो बज़ में बैठने वाला है, कि तुम इस बात पे कुदरत तो नहीं रखते हो। इन नकुम ला तकदरून अला ज़ालिक, तुम इस बात पे कुदरत नहीं रखते हो कि सब इख्तियार होते हुए तुम इस तरह से जहद और तकवे और परहेजगारी के कमाल तक पहुंच जाओ, लेकिन ऐनूनी, तुम मेरे मददगार बन सकते हो तकवे और परहेजगारी के ज़रिए से, इफ़त व पाकदामनी के ज़रिए से और सलामत रवि के ज़रिए से। यानी बता दिया कि खाली बज़्म में नबी या इमाम की बैठना काफ़ी नहीं है, और बज़्म में बैठकर भी बज़्म में बैठने वाला नबी और इमाम के बराबर नहीं हो सकता। हाँ, सोहबत इख्तियार करने के बाद तकवे और परहेजगारी के ज़रिए से नबी और इमाम का नासिर बन सकता है। इसलिए कि हमारे अकायद की बुनियाद कुरान और अहले बैत हैं। अगर अहले बैत के लिए मैंने नहजुल बलागा को पेश किया, तो कुरान भी मंजिलतों को, शरफ़ को, बुजुर्गी को, कमाल को बिला शर्त नहीं देता। तवज्जो फरमाइएगा, यानी जिन लोगों के किरदार की ज़मानत कुरान ने नहीं ली है, उनको हर शरफ शर्त व कैद के साथ मिलता है। इसलिए कि जिन्हें परवरदिगार ने मुंतखब किया है, जिन्हें नबी और इमाम बनाया है, उनके तो किरदार की भी ज़मानत ली है, लेकिन जिनके किरदार की ज़मानत नहीं ली, वो अगर बज़्म में बैठकर वफादार बन जाएं, तो उनको तमगे नुसरत व मोहब्बत मिलेगा। लेकिन अगर वो गद्दार निकल जाएं, तो चाहे बज़्म में नबी हो, चाहे बज़्म में अली हो, उनको कूम व अन्नी कहकर निकाल दिया जाता है। सलवात भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद। हाँ अज़ीज़ाने मोहतरम, देखिए ये मेयार कुरान मजीद का मेयार है। जहां सूरह फतह की आयत पढ़ी जाती है कि लकद रज़े अल्लाह अनिल मोमिनीन, कि यकीनन खुदा साहिबान ईमान से उस वक्त राजी हो गया। रज़ी अल्लाह का सर्फ देख रहे हैं आप कि बित्तहकीक खुदा उस वक्त मोमिनीन से राजी हो गया जब उन्होंने शजरे के नीचे, पेड़ के नीचे नबी की बैत की, और खुदा उनके दिलों के राज से वाकिफ होते हुए उसने उन पर सकीना और उनके कल्ब पे सुकून नाजिल किया और उनको अनकरीब फतह अता कर दी। ये सूरह फतह कुरान मजीद 48वां सूरह, 48 नंबर, उसमें यह 18 नंबर की आयत जिसमें पेड़ के नीचे सुलह हुदैबिया के मौके पर यह आयत नाजिल हुई, जिन लोगों ने दस्ते रसूल पर बैत की और इसी आयत को सहारा बनाकर सबको बराबर करने की नाकाम कोशिश हुई। तवज्जो फरमाइएगा, लेकिन बलागते कुरानी को कौन समझे, इसलिए कि इसमें रजी अल्लाह के साथ फौरन लफ्ज मोमिनीन लगा हुआ है। अब आप सूरह मुनाफिकून भी पढ़ें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि यह मोमिनीन की शर्त लगी क्यों है। तवज्जो फरमाइएगा, लेकिन अगर तादाद की बहस न की जाए, शर्तों की बहस न की जाए, तब भी इसी सूरह फतह की
दसवीं आयत अगर आप देखें तो पता चल जाएगा कि कुरान इज्जो शरफ़ो बुजुर्गी मुतलकन नहीं देता, बिला शर्त व कैद नहीं देता। कुरान को कुरान से मिलाइए, यह 18वीं आयत है सूरह फतह की। इसी सूरह फतह की 10वीं आयत में इरशाद हो रहा है, इन्नल्लज़ीना युबायउनका इन्नमा युबायउनल्लाह यदुल्लाह फौकाएदीहिम फमन नकसा इन्नमा यनकुसु अला नफ्से, के जिन लोगों ने तेरे हाथ पे बैत की। तवज्जो फरमाइएगा, देखिए वहां भी युबायउनका है, यहां भी युबायउनका है। बड़ी तवज्जो, वहां अगर कद लगा हुआ है तो यहां इन्नल्लज़ीना लगा हुआ है, कि जिन लोगों ने तेरे हाथ पर बैत की। अब वो उन सारी आयतों को यह आयत शामिल हो जाएगी कि नहीं, कि जहां जिक्र बैत हो रहा है और नबी के हाथ पे बैत का जिक्र हो रहा है, कि जिन लोगों ने भी तेरे हाथ पर बैत की उन्होंने असल में ये अल्लाह के हाथ पे बैत की है। वह यदुल्लाह फौका आएदी हिम, और अल्लाह का हाथ सारे हाथों पर है। तवज्जो फरमाइएगा, अब ये शर्त इन्नमा यनकुसु अला नफ्से, और फिर जो इस बैत को तोड़ देगा वो अपना ही नुकसान करेगा, वो अपने ही खिलाफ इकदाम करेगा। तो बता दिया कि बैत शर्त व कैद के साथ है। अगर वो बैत टूट जाए, तवज्जो फरमाइएगा, तो खुद ब खुद इस आयत का इस्तिस्ना बन जाएगा। और ये बैत इसलिए थी ताकि ये अहद लिया जाए कि अब तुम अपने अहद से फिरोगे नहीं। अब वो अहद जहां भी हो, और अगर ये अहद गदीर का अहद तोड़ दिया जाए, सलवात दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, एक और सलवात भेज दीजिए आप मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बहरहाल इस मौजू के लिए यह अहम तरीन मंजिल है जिससे मैं गुजर रहा हूं, लेकिन अगर आप फिर वापस आए उस खत की तरफ तब आपको अंदाजा लगेगा कि अगर एक तरफ सरकारे इमामत ने अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह कहा कि तुम कुदरत नहीं रखते हो, यह फर्क बताया है कि जो इमाम और मामूम का फर्क है, रहबर और रहरो का जो फर्क है, और अगर इसको और आप वसत दें तो इसी नहजुल बलागा से यहां क्या कह रहे हैं, इन नकुम ला तकदरूना अला जालिक। देखो इब्ने हुनैफ, तुम इस बात पे कुदरत नहीं रखते हो, लेकिन अब आपको मैं ले चलूंगा नहजुल बलागा के खुतबात के बाब में। 207 नंबर का खुतबा यह है, और अंग्रेजी जो तर्जुमा है उसमें नंबर आपको 209 मिलेगा। मैंने इस खत के ज़ैल में रमजानुल मुबारक में अन्नूर इंस्टीट्यूट के ज़ेर एहतमाम खमसा पढ़ा था, उसमें भी इस खुतबे का भी जिक्र किया था, लेकिन गहराई और गिराई की वजह से मैंने इसको मुहर्रम के अशरे के लिए भी इसी खत को और इसी सिलसिले को मुंतखब किया, कि जहां ये इमाम अपने एक मामूम की अयादत को गया है। अर्ज किया जा चुका कि इब्ने हुनैफ वो हैं कि जो नबी के भी सहाबी हैं, मौला अली के भी सहाबी हैं। उनका मेयार वहां बयान किया जा चुका कि अगर नुसरत है, मदद है, तो शरफ है। अब यहां मौलाए कायनात अपने एक सहाबी के यहां गए हैं। नहजुल बलागा में मुफ्ती जाफर साहब मरहूम के तर्जुमे में उनका नाम अला इब्ने ज़ियाद है। अयादत की है, बड़ा घर देखा है, और कहा है कि ए अला, तुम्हें इस दुनिया से ज्यादा आखिरत में बड़े घर की जरूरत है, और अगर अब बना लिया है, यह है इमाम का वो, इसलिए कि मैं इंशाअल्लाह कल से मेयार इमामत में जब बाकायदा गुफ्तगू करूंगा तो बताऊंगा कि रुतबा और मर्तबा और क्या है। अभी तो मैं सहाबियत की मंजिल से गुजर जाऊं, कल से इंशाअल्लाह वो तफसीलात आएंगी, लेकिन यहां पर इतना कि इमाम उसे कहते हैं जो खाली रास्ता दिखाए ना बल्कि मंजिल तक पहुंचाए भी। तवज्जो कीजिएगा, एक है इराउत तरीक यानी रास्ते का दिखाना, एक है ईसाल इलल मतलूब यानी मतलूब तक हाथ पकड़कर पहुंचा देना।
वो तफसील आएगी इंशाअल्लाह, लेकिन यहाँ पर इतना कि एक मरतबा कहा तुम्हें इस दुनिया के में बड़े घर से ज़्यादा आखरत में बड़े घर की ज़रूरत है, और अगर अब तुमने बना लिया है तो इसमें मेहमानों को बुलाओ, उनकी ज़ियाफ़त करो और हकदार का हक वक्त पर अदा कर दो। अब उसके बाद अला इब्ने ज़ियाद ने अपने भाई आसिम की शिकायत की है, तवज्जो फरमाइएगा, मैं आज ये तीसरा दिन है जब मैं बार बार आपको मुतवज्जे कर रहा हूं कि अली ने इस दुनिया से दो रोटियां ली और लिबास के नाम पर दो चादरें ली। अब शिकायत हो रही है, अला इब्ने ज़ियाद आसिम इब्ने ज़ियाद की शिकायत कर रहे हैं कि या अली, मेरे भाई आसिम ने दुनिया को तर्क कर दिया है, मोटे झोटे कपड़े पहनता है और दुनिया बेजार हो गया है। एक मर्तबा मेरे मौला ने कहा उसे बुलाओ। जब अला इब्ने ज़ियाद ने अपने भाई आसिम को बुलाया तो एक मर्तबा मेरे मौला ने कहा कि तुफ है तेरे ऊपर, ये तू अपने नफ्स के ऊपर जुल्म क्यों कर रहा है? अल्लाह ने जिन चीज़ों को तेरे ऊपर हलाल किया है तूने उन चीज़ों को अपने ऊपर हराम क्यों कर लिया? अब देखिए यही बात कि जहाँ रुतबे इमामत को न पहचाना जाए, जहाँ रुतबे इलाही को न पहचाना जाए, जहाँ खुदा के मुंतखब अफराद को न पहचाना जाए, जहाँ इमाम और मामूम का फ़र्क पेश निगाह न हो, जहाँ नबी और सहाबी या इमाम और सहाबी या बज में बैठने वालों का फ़र्क पेश निगाह न हो, वहाँ होता क्या है? इसीलिए मार्फते नबी और इमाम के लिए मुसलसल तस्करे की ज़रूरत है ताकि कोई उम्मती ना अपने को नबी जैसा समझे ना अपने को इमाम जैसा समझे। सलवात दे जे मोहम्मद वाले मोहम्मद। हाँ अजीज़ान मोहतरम, एक मरतबा वही होना था जो हुआ, इसलिए कि उससे जैसे ही कहा कि तूने ये क्या किया है, तूने क्यों गिज़ाओं को सादा कर दिया है, तूने क्यों नेमत दुनिया को तर्क कर दिया है, एक मरतबा उसने तड़प कर कहा, या अली आप। अब यहाँ पर मेरे मौला ने कहा कि तुफ है तेरे ऊपर, वही हका इन्नी लस्तो कांता, मैं तो जैसा नहीं हूं। अल्लाह अकबर, यह है कमाले इमामत। वो कह रहा है कि याली आपने जो अंदाज अपनाया है, कहा मैं तुझ जैसा नहीं हूं। इन्नल्लाहा फरजा अला अइमतिल अदल अन यक़दरू अला अनफुसहुम बिज़ाफतिन नास, के अल्लाह ने अइमाए अदल पर यह फर्ज किया है कि वो अपने मेयार जिंदगी को समाज के निचले तबके के मुताबिक रखें ताकि किसी गरीब की गुर्बत उसे खुदा का बागी न बनाए। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद, ताकि किसी गरीब की गुर्बत उसे खुदा का बागी न बनाए। हाँ अजीज़ान मोहतरम, कल इंशाअल्लाह जब हम जनाब इब्राहिम की इमामत का जिक्र करेंगे और ये बताएंगे कि इमामत के लिए शर्तें क्या है, तब ये जुमला वाज़े होगा कि अइमा अदल क्या होता है। तवज्जो कीजिएगा, कमाले अदल क्या होता है और रहबर के लिए अदल कितना ज़रूरी है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ इतना कि अजीज़ान मोहतरम, इस फ़र्क को वहाँ क्या कहा, तुम इस पे कुदरत नहीं रखते, यहाँ क्या कह रहे हैं कि मैं तुझ जैसा नहीं हूँ। और इस फ़र्क को अल्लामा इकबाल ने भी महसूस किया और इस तरह से इस फ़र्क को वाज़े किया, इसलिए कि सूखी रोटी खाने वाला अपने को हैदर की तरह न समझे, सादा लिबास पहनने वाला अपने को इमाम मासूम की तरह न समझे। अजब तरह से इकबाल ने कहा कि हज़ार खैबरों सद गुना अजदर रस्तिन जाओ, हजार खैबरों सदगुना अजदर असिंदा, नहर के नाने जमी खुर्द हैदरी जानत हैदरी दानत, के हजार खैबर हैं मसाइल के और हजार तरह के अजदहे हैं। भाई तवज्जो कीजिएगा, आज उम्मत मुस्लिमा के जवाल का रोना रोया जा रहा है अजीज़ान मुहतरम, लेकिन इकबाल ने बार बार इस बात की तरफ मुतवज्जे किया है कि अगर तुम अपनी इज्जत चाहते हो, अगर तुम अपना कमाल चाहते हो तो दरे हैदर कर्रार पर पहुंच जाओ तो तुम्हें कमाल मिल जाएगा। और यहां पर भी कह रहे हैं कि हजार खैबरों हजार तरह के खैबर हैं। भाई कहां ऐसा मकाम है जहां मसले न हो, जहां मसाइल न हो, जहां इख्तिलाफ न हो। भाई तवज्जो कीजिएगा, जहां नफसा नफसी का आलम न हो, जहां भाई भाई का दुश्मन न हो, जहां मोमिन मोमिन का मुखालिफ न हो, ये खैबर हैं जो मुंह फाड़े खड़े हुए हैं, लेकिन हर मंजिल पर सीरत हैदर कर्रार हर मसले का हल बनी हुई है। मुश्किल कुशा कहना और है और सीरत से अपनी मुश्किल का हल निकालना और है। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद।
हजार खैबरों सदगुना अजद रसंजा, हजार तरह के खैबर हैं और सौ तरह के अजदहे हैं, लेकिन हर सूखी रोटी खाने वाला हैदर नहीं हुआ करता। सलवात दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इस बात को समझ लेना चाहिए और इस बात को अजीजान मोहतरम याद रखिएगा कि यहाँ पर ये शेर अल्लामा रशीद तुराबी मरहूम से जब मैंने सुना तो उन्होंने हाफिज़ की गज़ल का भी पता दिया, फिर मैंने उस गज़ल को भी देखा। यकीनन इस ज़मीन में अजब तरह से उन्होंने कहा कि हज़ार नुक्ता बारीक तर ज़मू इंजास, बाल से ज्यादा बारीक नुक्ते हैं यहां। तवज्जो फरमाइएगा, मैं कुछ अर्ज करना चाह रहा हूं। देखिए जब पेचीदगियां पैदा होती हैं तो उन पेचीदगियों को समझने के लिए सरसरी नहीं गुजरना चाहिए, इसलिए कि उसमें इतनी नजाकतें होती हैं। हजार नुक्ता बारीक तर ज़मू इंजास, न हर के सर बेतराशत कलंदरी दानत, हर सर का मुड़ाने वाला कलंदर नहीं हुआ करता। तवज्जो फरमाइएगा, क्या क्या रुख है अजीजान मोहतरम, यानी बाल मुड़ाने पर जो बारीक बाल निकलते हैं। अब जब बालों की बात आती है तो मुझे फिर वही इमाम याद आ जाता है, इसलिए कि जब उस इमाम ने मिंबर पर बैठकर दावे सलूनी किया था ना, तो वही बुजुर्ग सहाबी समझे जाते हैं, लेकिन वो इस नुक्ते को नहीं समझ सके। जब मेरे मौला ने कहा सलूनी सलूनी कबला अंतफ़क़िदूनी, पूछ लो कबल इसके कि तुम मुझे खो दो। तवज्जो कीजिएगा, कबल इसके कि तुम मुझे खो दो। तो एक मर्तबा बज़्म में एक शख्स ने कहा कि या अली मेरे सर में बाल कितने हैं। तवज्जो कीजिएगा, कहा या अली मेरे सर में बाल कितने हैं। देखिए इमाम होता कौन है, रुतबे इमामत है क्या, आइम्मा अदल है किस मंजिल पर। उसने बज़ाहिर दावे सलूनी के बाद मौला जैसे शख्स को उलझाने की कोशिश की। तवज्जो कीजिएगा, यहां बड़े बारीक नुक्ते हैं लेकिन सारे सर मुड़ाने वाले कलंदर नहीं हुआ करते, तो बज़्म में बैठने वाले भी सब बराबर नहीं हैं। तवज्जो कीजिएगा, कहा या अली मेरे सर में बाल कितने हैं। कहा बता तो दूं, गिनेगा कैसे। तवज्जो कीजिएगा, बता तो दूं, गिनेगा कैसे। कहा मुझसे यह ना पूछ कि मेरे सर में तेरे सर में बाल कितने हैं, पूछना है तो यह पूछ कि तेरे हर बाल में शैतान ने अंडे दिए, और तेरे घर में पैदा होने वाला या पलने वाला बच्चा मेरे बेटे का कातिल है। देखा आपने, फलसफा शहादत तक मैं पहुंच गया अजीजान मोहतरम। तेरे घर में पलने वाला बच्चा, अब आप समझ गए होंगे ये कौन हैं, ये कौन हैं, ये साद इब्न अबी वकास हैं, ये रसूल के सहाबी हैं, लेकिन इनके घर में जो पल रहा है वो उमर इब्न साद है। तवज्जो कीजिएगा, का पूछना है तो ये पूछ, तेरे घर में पलने वाला बच्चा मेरे बेटे का कातिल है। और करबला का मैं जिक्र करने जा रहा हूं ना अजीजान मोहतरम, आज हुसैन इब्न अली दूसरी मुहर्रम को करबला पहुंच चुके, लेकिन आप अंदाजा लगाएं कि वहां, लेकिन जरा सा करबला तक आने से पहले मैं आपको जरा सा वक्त मैं आपका लूंगा, और वो ये कि देखिए ये वो हैं जिनको बड़ा मोहतात कहा जाता है, जिनके लिए ये जुमले हैं कि जब शाम की जंग के बाद चंगे सिफीन के बाद लोगों ने जाकर के कहा कि या अली साद इब्ने अबी वकास ने शाम के लश्कर का साथ नहीं दिया या शाम के हाकिम का साथ नहीं दिया। एक मर्तबा मेरे मौला ने मुस्कुरा कर कहा कि अगर बातिल की तरफ नहीं गए तो हक के साथ भी तो नहीं आए। तवज्जो माइएगा, तो देखिए अपने मामलात में तो आदमी को गैर जानिबदार रहना चाहिए, लेकिन जब बात मौला अली की आ जाए, इमाम मासूम की आ जाए, तो फिर गैर जानिबदार नहीं, गैर जानिबदार रहने में कुछ ना मिलेगा। अब तो हक की तरफ आ जाओ, इसलिए कि अली के साथ हो तब तो हक वाले हो, वरना कहीं भी तुम भटका करो शरीयत उसकी जिम्मेदार नहीं। सलवात दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद।
एक और सलवात भेज दीजिए आप जरा मोहम्मद। हाँ अजीजान मोहतरम, मैं यहीं पर अपने बयान को रोक देता लेकिन मेरे पास 5-7 मिनट हैं इस बात को वाज़े करने के लिए कि जहाँ पर आप देखें और अंदाज़ा लगाएं कि इकबाल ने भी इस नज़ाकत को समझा कि हर सूखी रोटी खाने वाला हैदर नहीं हुआ करता, और शायद इसीलिए मौला अली ने भी क़लए खैबर को उखाड़ने के बाद ये कहा था कि ये ज़ाहरी क़ुव्वत से नहीं है, ये इलाही क़ुव्वत का नतीजा है। अब वो अलग सारे इशारे हैं लेकिन मैं आऊंगा, खैबर का भी जिक्र करूंगा, खंदक का भी जिक्र करूंगा और जंगों का भी जिक्र करूंगा ताकि रुतबे इमामत और मकाम इमामत लोगों को पता चलता चला जाए। लेकिन आज आयतुल्ला खुमैनी अलैहिर्रहमा ने इसी इमाम और मामूम के फ़र्क को, या आज भी इब्ने हुनैफ के ख़त को पढ़कर लोग नमूना बनाते हैं और कहते हैं आज हम में इब्ने हुनैफ जैसे नहीं हैं, और अली से तो कयास भी नहीं किया जा सकता है, वहाँ का तो कोई तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता है, और इस बात को इस तरह से कहा आयतुल्ला खुमैनी अलैहिर्रहमा ने, कहा खंदक की जंग में, तवज्जो फरमाइएगा, खंदक की जंग में अगर और भी कोई अम्र के मुकाबले पर जाता और अगर वो फातेह हो भी जाता, उसकी तलवार चलती और उसके नतीजे में अम्र का सर तन से जुदा भी हो जाता तो उसको ज़रबत का सवाब मिलता। ज़रबत जुज है जिहाद का, और जिहाद 5वें-6वें नंबर की इबादत का नाम है, तवज्जो फरमाइएगा, तो उसको जिहाद का सवाब मिलता, ज़रबत का सवाब मिलता, उसकी ज़रबत सकलैन की इबादत से अफजल ना होती। बड़ी तवज्जो, बड़ी तवज्जो, बड़ी अहम गुफ्तगू है, उसकी ज़रबत सकलैन की इबादत से अफजल ना होती। इमाम और मामूम के फ़र्क के लिए या इमाम और उम्मत के फ़र्क के लिए मैं एक जुमला आपसे कहलाऊंगा, जहाँ से बैठकर जिस तरह से भी लोग मजलिस सुन रहे हों, मुझे यकीन है कि जो लोग अभी भी एहतियातन नहीं जा पा रहे हैं या इमाम बारगाह में महदूद तादाद में आने की इजाज़त है, वो अपने घरों में अज़ा खाना भी बना रहे होंगे, गाजी का आलम भी सजा रहे होंगे और फर्श पर बैठकर मेरे बयान को मुख्तलिफ जगहों पर सुना जा रहा है। याद रखिएगा अजीजान मोहतरम के अजीब मंजिल है, अजीब मौका है। मैं सब जो लोग भी मेरे बयान को जहां से भी सुन रहे हैं, मैं उनसे एक सवाल करूंगा, यह बतलाइए कि हमारी नमाज और मासूम की नमाज क्या दोनों एक जैसी हैं? बड़ी तवज्जो, हमारी नमाज और मासूम की नमाज क्या एक जैसी है? हर साहिब ईमान कहेगा कि हमारी नमाज और है और इमाम की नमाज या मासूम की नमाज और है ना? दिल की गहराई से जवाब आपका बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि अगर हमारी नमाज और है, मासूम की नमाज और है, तो क्या रकतों का फ़र्क है? बड़ी तवज्जो, क्या सुबह की हमारे लिए 2 रकत हैं उनके लिए 4 रकत हैं? क्या नीयत का फ़र्क है? क्या सूरह का फ़र्क है? क्या रुकू और सजदे का फ़र्क है? अरे हर नमाजी कहेगा नहीं, नमाज की ज़ाहरी कैफियत तो एक है, फिर ये फ़र्क क्या है? फिर ये फ़र्क क्या है का यही तो समझने की ज़रूरत है। तादाद रकात का फ़र्क नहीं है, रुकू और सजदे का फ़र्क नहीं है, असल में ईमान का फ़र्क है कि हमारा ईमान और है, मासूम का ईमान और है। तवज्जो फरमाइएगा, इसी बात को आयतुल्ला खुमैनी ने कहा कि अरे और भी कोई तलवार चलाता तो तलवार तो चलती, अम्र के सर पे तो लगती, सर तो तन से जुदा होता, लेकिन उसकी ज़रबत सकलैन की इबादत से अफजल न होती, इसलिए कि वो मोमिन की तलवार होती, अमीरुल मोमिनीन की तलवार न होती। मोमिन की तलवार तो होती, कुल्ले ईमान की तलवार न होती। सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद।
बस अजीज़ान मोहतरम, लेकिन मुझे कहने दीजिए कि अगर मौला अली ने जो इज्जत का मेयार नुसरत अता किया है, नुसरत करार दिया है कि तुम तकवे और परहेजगारी के ज़रिए से और इफ़्फ़त व पाकदामनी के ज़रिए से और सलामत रवि के ज़रिए से मेरे मददगार बन सकते हो। मैंने सहाबी नबी का ज़िक्र किया, मैंने मौला अली के सहाबी का ज़िक्र किया, लेकिन आइए आज की वो तारीख जहां हम करबला को खराज अकीदत पेश करने के लिए यहां पर जमा हुए हैं, इसलिए कि आपको पता है ना कि ये 28 रजब को मदीने से निकलने वाला और फिर तकरीबन 4 महीने मक्के में क़याम करने वाला और 8वीं ज़िलहिज को हज को उमरे से तब्दील करके मक्के से निकलने वाला रास्ते में मुस्लिम की सुनानी सुनकर मुस्लिम के सलाम का जवाब देने वाला और दौरान सफ़र जब हुर का लश्कर आया है, कल इंशाअल्लाह जनाब हुर की शहादत में पढ़ूंगा तो तफसील आएगी, लेकिन इस वक्त खाली इतना कि रास्ते में हुर के लश्कर को पानी पिलाकर अब ये तय पाया कि अब एक ऐसी तरफ जाया जाए जो कूफे की तरफ भी रास्ता ना जाता हो और किसी और तरफ भी नहीं, और ये काफिला चलते चलते सरजमीन करबला पे रुका है। आपको पता है कि हुसैन ने कई घोड़े बदले ताकि पता चल जाए कि हम ही नहीं, हम जिन जानवरों पर सवार होते हैं वो भी अपनी मंजिल को पहचानते हैं। हाँ अजीजो, आपको पता है ना कि इमाम हुसैन ने कबीले बनी असद को बुलाया है और उनसे जमीन खरीद की है और फिर उसके बाद ये कहा है कि देखो हमारी चंद शर्तें हैं कि हमारे आने वाले जायरों के ठहरने और उनकी ज़ियाफ़त का इंतज़ाम 3 दिन तक करना। ऐ 3 दिन की भूख प्यास में जाम शहादत नोश करने वाले अपने जायरों के लिए ऐसा ख्याल। हाँ आज़ादारो, बहुत से लोग COVID-19 की वजह से, पाबंदियों की वजह से करबला नहीं जा पा रहे हैं, लेकिन जिनको भी मौका मिला है उन्होंने अपने को करबला पहुँचाया है। हाँ आज़ादारो, आज करबला वाले हुसैन इब्ने अली की आमद का मंजर वहां देख रहे होंगे और बनी असद के कबीले वाले, हाँ आज़ादारो आपको पता है कि करबला की जमीन पर कैसे कैसे सितारे और आफ्ताब और महताब, चश्मे खुदा का खास नजारा है करबला, खुर्दे बरी की आंख का तारा है करबला जो डूबता नहीं, अल्लाहु अकबर। हाँ आज़ादारो, आपको पता है ये सितारे कभी डूबा नहीं करते, इसलिए कि चाहे हुर के मुकद्दर का सितारा हो। हाँ आज़ादारो, तो करबला की जब बात आती है, हुसैन इब्ने अली ने कहा था ना कि तुम हमारे शहीदों के दफन का इंतज़ाम करना, उसकी तफसील फिर कभी, लेकिन आज मैं चाहता हूँ कि हुसैन के उस सहाबी का तस्करा करूँ जिसका जिक्र आम तौर से इशारों में तो होता है, तफसील के साथ नहीं हो पाता, वो कौन सा सहाबी है, ताकि पता चले कि हुसैन ने क्यों फख्र किया है कि जैसे सहाबी मुझे मिले वैसे न मेरे नाना को मिले, वैसे न मेरे बाबा को मिले, वैसे न मेरे भाई हसन को मिले। हाँ वो सहाबी जॉन हैं जो जनाब अबू ज़र गफारी के गुलाम हैं, और ये भी वो हैं जिनको फजल इब्ने अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब से खरीद कर मौला अली ने जनाब अबू ज़र की गुलामी में दिया था। अब उसके बाद हाँ आज़ादारो, जब जनाब अबू ज़र की शहादत तकरीबन 32 हिजरी में हो गई तो जनाब अबू ज़र का ये ग़ुलाम जॉन मौला अली की ग़ुलामी में आ गया। तारीखों में है कि अब उसके बाद यही वो जॉन हैं जो इमाम हसन के साथ भी हैं, इमाम हुसैन के साथ भी हैं, ये बड़े सिन रसीदा हैं, लेकिन जब मदीने से मौला हुसैन निकलने लगे हैं 28वीं सफ़र को, तो आज़ादारो जनाब जॉन भी मौला हुसैन के साथ साथ, अल्लाह अकबर, सारे सफ़र में ये ग़ुलाम अपने आका की खिदमत करता रहा, और करबला 2 मुहर्रम को जब ये सारा काफिला पहुंचा है तो जॉन भी उस काफिले के शरीक व सहीम हैं। और फिर शब आशूर की भी रवायत है कि मौला हुसैन ने जब सबको जाने की इजाज़त दी है तो इस ग़ुलाम हबशी को भी जाने की इजाज़त दी है, लेकिन उसने जाने से इनकार किया। और दूसरी रवायत में यह है
कि जब रोज़े आशूर मौत का बाजार गर्म हुआ, एक एक सहाबी जामे शहादत नोश करता रहा, तो जुहर की नमाज जनाब जौन ने अपने आका के साथ पढ़ी है। और एक रवायत में तो यहाँ तक है, क्योंकि ये माहिर असलहे वाले थे, इसलिए शब आशूर में तलवारों के तैयार करने में भी जनाब जौन का हिस्सा है। बड़ी तफसील है असहाब हुसैन की। लेकिन बहरहाल नमाज जुहर के बाद जनाब जौन आए हैं और कहा है कि आका मुझे भी मैदान में जाने की इजाजत दीजिए। एक मर्तबा मौला हुसैन ने कहा कि जौन तुमने यहां तक मेरा साथ दिया, तुमने हक के नुसरत अदा किया, लेकिन अब हम तुम्हें आजाद करते हैं। अजब जुमले हैं, तड़प कर ये इज्जत सहाबियत को मिल रही है। अल्लाहु अकबर का मौला, ये कैसे हो सकता है कि जब तक हालात साजगार हों मैं आपके दस्तरखान का खाने वाला शुमार हूँ, और जब आप पर मुसीबत आ गई है तो मैं आपको तन्हा छोड़कर चला जाऊँ। हाँ आज़ादारो, एक मर्तबा अब जौन कह रहे हैं कि मौला हमें मैदान में जाने की इजाज़त दीजिए। सुनिए सुनिए, करबला की ज़मीन पर बिखरे हुए लाशों से बड़ा गहरा ताल्लुक है हुसैन के इस सहाबी का। अल्लाहु अकबर। एक मर्तबा जनाबे जॉन ने कहा कि आका आप मुझे मैदान में जाने की इजाजत क्यों नहीं दे रहे हैं? इसीलिए ना कि मेरे पसीने से बदबू आती है, अरे मेरे बदन का रंग स्याह है। आका हमें भी इज्जत अता कर दीजिए। एक मर्तबा मौला हुसैन से इजाजत मिली, जनाबे जॉन गए हैं रवायतों के इख्तलाफ के साथ 25 से लेकर 75 तक दुश्मना ने हुसैन को वासिले जहन्नम करने के बाद हुसैन का ये सहाबी जीन से ज़मीन पर आया है। हाँ आज़ादारो, हुसैन बड़ी तेज़ी के साथ घोड़े को दौड़ाते हुए गए हैं और जनाबे जॉन के लाशे को उठाया है, अपने जानू पर रखा है। अजब जुमले हैं कि एक मर्तबा जॉन के लाशे को हाथ में लेकर के या जॉन के लाशे पर बैठ करके ये है इमाम मासूम, यह है करीम इब्ने करीम, अजब दुआ कर रहे हैं। अल्लाहुम्मा बैज वजहु व तैयब रीहु वाशुर हो मा मोहम्मद वाल मोहम्मद। परवरदगार तो इसके चेहरे को रोशन कर दे, परवरदगार तो इसकी बदबू को खुशबू से बदलते, तैयब रीहु रीहु तो इसके पसीने में तैयब कर दे इसको, और इसको मोहम्मद वाले मोहम्मद के साथ मशहूर कर। जज़ाकुम रब्बुकुम। अज़ादारो, आपने गिरिया किया बनी असद, जिनसे मौला हुसैन ने कहा था ना कि मेरी शहादत के बाद मेरे दफन का इंतज़ाम करना। अब ये पांचवें इमाम की रवायत है जो चौथे इमाम से बयान कर रहे हैं कि जब बनी असद के कबीले वाले दफन में मदद के लिए हमारे पास आए हैं तो एक ऐसा लाशा था जिससे अजब तरह का नूर साते था। उन कबीले बनी असद वालों ने जिनसे आज की तारीख में हुसैन ने जमीन खरीद की थी, बड़ा गहरा रब है आज की तारीख से, उन्होंने इस लाशे को चमकता हुआ देखकर पूछा कि मौला ये किसका लाशा है? तड़प कर चौथे इमाम ने कहा अरे ये वही गुलाम हबशी जनाबे अबू जर का गुलाम है जिसने ये जुमले कह कर के इजाजत ली थी। अरे यही तो वो लाशा कि जिसके लिए खुसूसी दुआ मेरे बाबा ने की थी, हमारा सलाम हो सरकार सैयदुश्शुहदा पर और उनके साथ शहीद होने वाले ये असहाबे बावफा जो अंसार हुसैन। वाह हुसैना वाह मज़लूमा अला लानतुल्लाह अलल क़ौमिल ज़ालिमीन सयालमुल लज़ीना ज़लम अय्यमुन क़लबिन यनक़लबून। झूला झूलाऊं लोरी सुनाऊं, सो जा प्यास के मारे सो जा, सो जा असगर प्यारे सो जा, सो जा असगर प्यारे सो जा, सो जा प्यारे सो जा।
आओ बताऊं तुमको दिल पर जद है तुम्हारे शाफ़े महशर और है दादा साकी कौसर बाप सवारे दोष पयंबर शजर यही है तेरे नसब का शजर यही है तेरे नसब का सुन कर राज दुलारे सो जा सो जा बिछड़ने का गे सामान
फर्जंद जुदा हो तेरा भाई ना जुदा हो जीता रहे जुदा हो
अलमदार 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 फौज हुसैनी